जो ओल्ड वाली बुलेट थी एक पेट्रोल रेड कलर की, जिसका डिसमेंटलिंग का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, तो इसका सारा सामान तैयार हो गया है। ये हमारा कलर का सामान है और हमारे इंजन के अंदर भी ये बफिंग हो गई है और ये हमारे व्हील भी सारे कुछ रेडी हैं। ये हमारा निकल का सामान है और थोड़ा कलर का सामान। फाइनली दोस्तों हमारा सारा सामान तैयार हो गया है। ये हमारा फ्रेम है और इसके ऊपर कलर हो गया आ गया और ये हमारे नट बोल्ट हैं, इस पर निकल और वो जो बफिंग करवा रखी है हमने ये है। ये बाकी सारा सामान है, इस पर निकल करवा रखी है हमने। ये सारा सामान है, कलर और निकल दोनों हो गई है। टैंक और मडगार्ड हमने अभी निकाला नहीं है बाहर, क्योंकि उस पर स्क्रैच वगैरह लग जाएंगे, तो वो आपको फिट करते समय दिखाएंगे। और हमने इंजन पे ही बफिंग करवा रखा है। ये थोड़ा अभी 15 दिन से लगभग रखा था सामान, इसलिए थोड़ा गंदा हो गया है। तो फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं और फिटिंग स्टार्ट करते हैं। फाइनली दोस्तों हमने इसका इंजन चढ़ा दिया गाड़ी में और ये हेड और सिलेंडर में कलर नहीं करवाया अभी, ये गाड़ी में काम होने के बाद करवाएंगे। पेंटर ने ऐसा बोला था कि ये गाड़ी फिट कर लो, उसके बाद मैं कलर कर दूँगा। हमने ये चैम्बरों पे बफिंग करवा दी है, तो आप देख सकते हैं काम शुरू हो गया। तो दोस्तों आगे का काम शुरू करते हैं गाड़ी में, और वीडियो लंबी ना हो इसलिए फास्ट मोड में कर रहे हैं।
സാധാരണ ഈ അരി ചില്ലറങ്ങളും പഞ്ചാരങ്ങളൊന്നും ഒന്നും കിട്ടില്ല. ഇതൊക്കെ നമ്മുടെ ഏറ്റവും 45 വരെ അതിൻ്റെ കൂട്ടുക അങ്ങോട്ട് ആവശ്യമില്ല. അതിന് നമുക്ക് ദിവസവും 2 റുപ്യ